कभी कभी स्ट्रेस की वजह से कुछ लोग जो है रात को अपने दांत घिसते हैं। अनकॉन्शियस माइंड में होता है ये, उन्हें पता नहीं होता है कि वो अपने दांत जो हैं वो घिस रहे हैं, जिसकी वजह से आपको रेगुलर बेसिस हेडेक या फिर जॉ पेन्स या फिर दांत का घिसना जो है, घिस मतलब कि फ्लैट हो जाते हैं ऊपर से दांत। ये 3 समस्याएं हो सकती हैं। अगर आपको इनमें से कोई भी एक समस्या जो है वो रेगुलर बेसिस रह रही है तो आप अपने डेंटिस्ट से कंसल्ट करिए, दिखाइए उन्हें, और इसका ट्रीटमेंट ऑप्शन जो कि नाइट गार्ड है उसके बारे में पूछिए।